अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ तमाम खैरियत से होंगे। एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुआ है। इस वक्त मैं मौजूद हूँ अपने गंदम के फील्ड के अंदर, जहाँ पर हम लोग गंदम की कटाई करवा रहे हैं। इस वक्त 2-3 मेथड्स के साथ गंदम की कटाई हो रही है, जिसमें एक हार्वेस्टर आ जाती है जो कि आपके अकब में हमारे ये जो फील्ड के अंदर चल रही है, और इसके अलावा हाथ से कटाई होती है और साथ में बाद में रैपर के ज़रिए तूड़ी को बना लिया जाता है। हम लोग जो मेथड यूज़ कर रहे हैं वो थोड़ा सा डिफरेंट है। वो ये है कि हम लोगों ने हार्वेस्टर के साथ अपनी हार्वेस्टिंग करवा ली, और इसके बाद हम लोगों ने एग्रीमेंट कर लिया बेलर्स वालों के साथ कि वो फील्ड के अंदर आते हैं और इस पूरे को बेल करते हैं। और बेल करने के साथ साथ मैं आप लोगों को ये भी बताता चलूँ कि ये इस्तेमाल कहाँ कहाँ होता है। ये हमारी मशरूम फार्मिंग, एक जो पाकिस्तान के अंदर भी एक नया बिज़नेस ग्रो हो रहा है, उसके लिए जो कंपोस्ट वगैरह बनानी होती है, तो उसके रॉ मटेरियल के तौर पे सबसे बेहतरीन रॉ मटेरियल ये जो हमारी गंदम के बाद का बुराल है, ये इस्तेमाल होता है एज आ कंपोस्ट के तौर पे मशरूम फार्मिंग में। और इसके अलावा ये गत्ते के अंदर भी इस्तेमाल होता है, और डिफरेंट चारा जात के अंदर भी एज आ ड्राई मैटर के तौर पे भी इस्तेमाल होता है। इसके बहुत ज़्यादा यूजेज है। हम लोग इसको सेव कर रहे हैं, लेकिन सेव करने का थोड़ा सा तरीका डिफरेंट है, जो एक थोड़ा सा रिवायती तरीक़ों से हट के है। रिवायती तरीके के अंदर ये होता है कि आप लोग पहले हार्वेस्टर्स लगा लेते हैं, उसके बाद चॉपर्स आते हैं और वो आपके जो आपके फील्ड के अंदर से मोटी जो है तूड़ी उसको बनाते हैं। और उसकी कॉस्ट, अगर हम कॉस्ट एनालिसिस करें साथ साथ, वो भी आपके साथ शेयर करते चलें कि हमारे इलाके के अंदर इस वक्त जो बड़ी कंबाइन हार्वेस्टर है वो तकरीबन 7 से 8 हज़ार रुपया फ़ी एकड़ के हिसाब से चार्ज कर रहे हैं। और अगर हम इसके बाद इससे तूड़ी बनवाते हैं तो 15 मन की या 20 मन की, जो 15 से 20 मन की जो कैटेगरी की ट्रॉली होगी, जो तूड़ी बनाएगी मशीन, जो चॉपर जिसको बोलते हैं, उसकी कॉस्ट तकरीबन 8 से 9 हज़ार रुपये है। तो जो इनिशियल कॉस्ट हमारी बनेगी वो तकरीबन 550 से 600 रुपये फ़ी मन पहुंचाने तक, जिस जगह पर आप लोगों ने स्टॉक करना है वहां तक की उसकी कॉस्टिंग पड़ जाती है। तो इस वक्त मार्केट के अंदर हालात ये चल रहे हैं कि अगर आप मार्केट से भी ख़रीद लें तो शायद आपको 500 रुपये फ़ी मन मौके पर चॉपर से चॉप हुई हुई तूड़ी वहीं पे अवेलेबल हो जाएगी। तो फिर इतना तरद्दुद करने की क्या ज़रूरत है कि बंदा मशीन के बाद हाथ से करे और उसके बाद इसको दोबारा से आप लोग हार्वेस्ट करने जा रहे हो, और उसके साथ साथ आप बाद में इसके अंदर दाना भी ज़्यादा भुरेगा और आपका नुकसान भी होगा। वेस्टेज जो है तकरीबन 2 से 3 मन फ़ी एकड़ पैदावार आपकी कम आएगी अगर आप लोग हाथ से कटवा के फिर आप चॉपर के ऊपर लेकर जा रहे हैं। आया कि उसके अंदर तूड़ी अच्छी बन जाएगी, लेकिन साथ में उसके हर एक मेथड के प्रोज एंड कॉन्स, प्लस माइनसेस साथ साथ होते हैं। तो जो हम लोगों ने मेथड अप्लाई किया वो भी आप लोगों के साथ शेयर करने हैं हमने इस वीडियो के अंदर, और साथ में ये भी बताना है कि हमें इसमें कितनी बचत हुई, हमें इसके अंदर क्या क्या नुकसानात हमें देखने को मिले। तो ये दोनों चीज़ें हम लोग आपके साथ इसमें ही शेयर करेंगे। तो इस वक्त जिस खेत में मैं मौजूद हूँ, यहाँ पर एक रिवायती तरीके से गंदम की कटाई जो साल साल चलती आ रही है, उसी तरीके से यहाँ पर हार्वेस्ट की जा रही है कि मज़दूर आते हैं और वो आकर इसको कटाई करते हैं, और कटाई करके इसकी सथरियाँ लगा देते हैं, इसकी स्टैगिंग कर देते हैं ताकि बाद में इसको थ्रेशर में डाला जाए। ये बार बार उठाने से और रखने से इसका दाना भुरने के ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं। तो इस मेथड के अंदर कम से कम भी 2 से 3 मन या 4 मन की एवरेज कंपैरेटिवली कम आती है। अगर हम इसकी कॉस्ट को गिन के लेकर आएँ तो ये हमारी जो, अगर हम टोटल अखराजात को देखें तो किसान को इस वक्त जो हालात चल रहे हैं उस वक्त 1-1 रुपये के हिसाब से अपने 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 जो भी एक्शंस हैं उनको देखना चाहिए। उनके अखराजात कम से कम और ज़्यादा, कम से कम उनको नुकसान और ज़्यादा से ज़्यादा उनका फ़ायदा हो। तो ये एक जो पुराना रिवायती तरीका चलता आ रहा है, इसके अंदर नुकसानात के चांसेस कदरे ज़्यादा होते हैं, लेकिन जिनके पास छोटी लैंड होल्डिंग्स होती हैं वो फिर अपने माल मवेशी के लिए तूड़ी वगैरह बनवाने के लिए ये मेथड भी इस्तेमाल करते हैं। हम लोगों ने ये तरीका इस्तेमाल नहीं किया, लेकिन लोग करते हैं। इसके अंदर कॉस्ट थोड़ी ज़्यादा हो जाती है और अखराजात ज़्यादा होने की वजह से आपको, किसान को बचत कम होती है। जी तो दोस्तों, आप लोगों के साथ वो शेयर करें कि हम लोगों ने अपने ये जो गंदम का पीछे से रेजिडुअल्स होते हैं, जो कि बुराल होता है, इसको हमने कैसे यूटिलाइज़ किया है। तो ये देख सकते हैं आपके इस वक्त तकरीबन 7-8 मन की एक बेल है। एक बड़ा बेलर हमारे पास आया हुआ है, मौजूद है, जो कि इसको बेल करेगा और बेल करके इसी तरह ही उठा कर ले जाएगा। चाहे वो गत्ता फैक्ट्रियों वाले इस्तेमाल करें या डेयरी फार्म वाले यूज़ करें, या फिर आप इसको मशरूम फार्मिंग के अंदर एज आ कंपोस्ट के तौर पर भी यूज़ कर सकते हैं। तो आप ये देख सकते हैं कि कितना कॉम्पैक्ट है, और इसने तकरीबन 10 से 15 मिनट के अंदर अंदर पूरे के पूरे 1 एकड़ के फील्ड को वाइंड अप कर दिया है। एक टाइम की बचत है और साथ में आपकी लेबर भी नहीं लगेगी इतनी एज सच। तो इस तरह से हमारा जो फील्ड है वो क्लियर हो जाएगा, और हम लोग जो नेक्स्ट क्रॉप के लिए तैयारी के लिए हम लोग ज़मीन के अंदर जो नेक्स्ट क्रॉप की तैयारी में हमारी ज़मीन के ऊपर एफर्ट थोड़ी कम लगेगी। तो दूसरे नंबर पर मैं आप लोगों के साथ जो डिस्कस करना चाह रहा था कि प्लांटर के साथ अगर आपने वीट को कास्ट किया है तो किस तरह से आप अपनी पैदावारी सलाहियत को बढ़ा सकते हैं।
आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इस वक्त कटाई हो चुकी हुई है। प्लांट टू प्लांट डिस्टेंस भी मेंटेन है और रो टू रो डिस्टेंस भी मेंटेन है। इन दोनों डिस्टेंस को मेंटेन करने के बाद ही आप एक अच्छी एवरेज ले सकते हैं। और कोशिश कीजिए कि ज़्यादा से ज़्यादा मैकेनाइज फार्मिंग की तरफ आएँ ताकि आप मैक्सिमम आउटपुट कमा सकें। तो बाकी ये अब तक की वीडियो थी और इंशाल्लाह नेक्स्ट मालूमाती वीडियो के लिए आपके खिदमत में फिर हाजिर होंगे। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।